हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रिबूट करना है, ठीक है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आता है, ठीक है। इस पेज में आपको रिबूट का ये ऑप्शन मिलता है, रिबूट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट रिबूट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना, तो वो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, अगला काम करना है क्या है, देखिए आपको अपने फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है, ठीक है। देखिए, अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, तो साइलेंट मोड से फ़ोन को हटा के रखना है, ठीक है। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो ब्लूटूथ को ही बंद रखना है। और आपके मोबाइल फ़ोन का अगर एयरप्लेन मोड चालू है, तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है ना स्टेटस बार की, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना, अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है, हमें पता भी नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है, अगर वो अपडेट नहीं होता है ना, तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ छोटी-मोटी कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का आप इंटरनेट चालू करना है, ठीक है? इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको है ना, सबसे ऊपर की साइड ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है, तो इसे आपको अपडेट पे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है उसमें, ठीक है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव प्रेशर स्पीकर में नहीं लगाना है। नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का आपको खास ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना, अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज़ नहीं करना है, ठीक है। तो फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे ये ऑप्शन शो होगा फैक्ट्री रीसेट का, इसे टैप करना है। इस पेज में फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में नीचे ये इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है?